आप सभी का स्वागत है मेरी वीडियो में। मैं अभी नया चैनल बनाती हूँ, मैं वीडियो अपलोड करती हूँ, तो आप लोग अपने बारे में मैं छोटी सी जानकारी आप लोगों को देना चाहती हूँ। मैं झारखंड की हूँ और यहाँ यूपी में मेरा शादी हुआ भी नहीं, मेरा बहुत पहले शादी हो गया था, जबकि मैं 14 या 15 साल की थी। तब मेरी मम्मी नहीं है, इसी वजह से मेरा जल्दी शादी हो गया। किसी के साथ ऐसा हुआ है बताइए, और ऐसे ही जानकारी मैं अपने बारे में देना चाहती हूँ आप लोगों को। प्लीज़ आप लोग मेरे वीडियो को सपोर्ट करिए, लाइक करिए और सब्सक्राइब करिए, और हो सके तो मेरे वीडियोज़ को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा।